अल्लाह के बनाए कुछ ऐसे जानवर जो चुपके से इंसानों जैसा दिमाग इस्तेमाल करना सीख रहे हैं। सबसे पहले बेलुगा व्हेल। ये समझ चुकी है कि अगर इंसानों का फोन खो जाए तो उनकी जान हलक में आ जाती है, इसलिए ये अपनी समझदारी दिखाते हुए फोन ढूंढकर वापस कर देती है। सोचिए, एक व्हेल इंसानों की परेशानी समझ रही है। अब आते हैं ओरंगुटैन पर। ये फोटो देखिए जहाँ ये मछली पकड़ने के लिए लकड़ी का इस्तेमाल कर रहा है। साइंटिस्ट कहते हैं कि ओरंगुटैन्स अपनी स्टोन एज यानी पत्थर के दौर में पहुंच रहे हैं और ये अब स्ट्रॉ जैसी चीजों का इस्तेमाल करना सीख रहे हैं। आखिर में बात करते हैं रैम्बो नाम के ओरंगुटैन की, जो दुबई के एक प्राइवेट जू में गोल्फ कार्ट चलाकर जू घूमता है। सबसे हैरानी की बात, ये शीशे में पीछे से आती गाड़ियों और इंसानों को देखकर बिल्कुल स्मूथ टर्न लेता है। इसकी ड्राइविंग कई इंसानों से बेहतर है, माशाअल्लाह।